My drink. Cheers. ये कहाँ से आ गई यार? Just chill, chill, just chill. सोनी, तुम? तो तुम मुझे देख सकते हो? हाँ, वो. हाँ, अब तुम कहोगे कि तुमने मुझे इन हवाओं से महसूस किया, right? Wrong. वो एक्चुअली मैं यूएस में अपनी आँख का ऑपरेशन करा कर रहा हूँ, अब मैं देख सकता हूँ. Wow. You look wonderful. डांस फ्लोर का है? झूठ, झूठ पर झूठ. तुम जैसा आदमी कभी? अर्चिता. Don't you dare take my. मैं तुम्हारे बारे में सब कुछ जान चुकी हूँ. ऋषि गरेवाल, यू आर अ कैसल. लड़कियों के इमोशंस को तुमने मजाक बना रखा, उनके फीलिंग्स के साथ खेला तुम्हारा शौक बन गया. तब तो तुम्हें ये भी मालूम होगा कि आदतें इतनी आसानी से बदली नहीं जाती. बैड बॉयज, बैड गर्ल्स. खास करके अच्छी आदतें. देख लिया, अगर तुमने मेरी बात पहले मान ली होती तो ये तुम इतनी देर तक बेवकूफ नहीं बनता. एक सेकंड, तुम और कुछ मत, तुम भी कुछ कर ले. I hate you. तुमने मेरा पत्ता काटा था, मैं तुम्हारा झाड़ी काटूंगा. All the best. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? Please come to the dance floor and rock the party. पापा, सुजल के जाने के बाद मेरी जिंदगी तो जैसे थम सी गई थी, लेकिन अब सब कुछ अच्छा होने लगा है. कहा कल मेरे पास जीने की कोई वजह नहीं थी, और आज. बेटा, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि सब कुछ तब तक ठीक नहीं होता जब तक अंत अच्छा ना हो. तुमने तो अंत से पहले ही अपनी लाइफ का अंत मान लिया. जिसे तुमने अंत मान लिया था वो तुम्हारी जिंदगी का एक पड़ाव था. तुषार सचमुच तुमसे बहुत प्यार करता है बेटी, और तुम्हें भी वो अच्छा लगने लगा, लेकिन उस बात को एक्सेप्ट करने में तुम खुद गिल्टी फील करती थी. शायद सुजल का ना रहना अनहोनी थी, और तुषार का तुम्हारी जिंदगी में आना होनी. इंसान ना होनी टाल सकता है और ना अनहोनी. आओ बेटा, चलो तुम लोग बातें करो, मैं आता हूं. हाँ जी बाबा. नहीं तुषार, मेरा मन नहीं है. तुम्हें नहीं, मैंने मालिक को पूछा. Shall we? Why not? मैं अभी आई. ओके. हाय हैंडसम, कैन आई डांस विद यू? व्हाई नॉट? Can we dance?
कोशिश पूरी कर लो कशिश। चाहता तो मैं ये था कि तुम मुझे मांगो, लेकिन उससे पहले तुम्हारी एक और विश पूरी होना बाकी है। मांग लो कशिश कि जिसने सुजल को तुमसे अलग किया उसे सजा जरूर मिले, यही मेरी भी विश। Something really cool for you all, which I want to share with all of you. Can we have the lights off, please? Swam! तुम फंस चुके हो सैम शेरगिल, अब तुम्हें कोई नहीं बचा सकता। हमारे पास तुम्हारे खिलाफ सारे सबूत मौजूद हैं। तुमने बिगड़ी को तो मार दिया, मगर ये भूल गए कि ऋषि गरेवाल अभी जिंदा है, जो तुम्हें साफ दिखाएगा। अच्छा होगा कि अपना गुनाह कबूल करो, तब चाहे तुम्हें फांसी की बजाय उम्र कैद की सजा। मान लो कि ये सब तुमने ही किया स्वयं से, इसके अलावा तुम्हारे पास और कोई रास्ता नहीं। मान लो, चलो चलकर कह दो पुलिस से कि तुम ही ने मारा था सुजल को। Stop it! चिल्लाने से सच्चाई बदल नहीं जाएगी। Stop it, तुषार! Accept it, स्वयं! Stop it! I said accept it! Stop it, for God's sake, stop it! For God's sake, stop it! I can't take it! तुम लोग मुझे इसी तरह तोड़ना चाहते हो, राइट? तुम दोनों ने स्वयं शेरगिल को क्या बच्चा समझ रखा है? तुम्हें क्या लगा कि तुम्हारी इस घटिया चाल में फंस जाऊं
शर्म आनी चाहिए। इतने समझदार होने के बावजूद तुम लोगों ने इतनी घटिया हरकत की। छे, it doesn't suit you guys। तुम्हें क्या लगा कि तुम दोनों मेरे पे प्रेशर डालोगे और मैं कबूल कर लूंगा? जिस सूजल को मैंने मारा और वो सारा प्लान भी मेरा था और वो सारे सबूत भी मैंने मिटाए। क्यों ऋषि, यही सुनना चाहते थे ना तुम मुझसे? तो सुनो। हाँ हाँ, मैंने मरवाया सूजल को और वो सारे सबूत भी मैंने ही मिटाए। अब जाओ, जो करना वो कर लो। तुमने क्या स्वयं शेरविल को इतना बेवकूफ समझ रखा है जो कि तुम्हारी बेवकूफी से अपना जुर्म कबूल कर ले? हारी हुई बाजी को सिर्फ पलट जाना, उसे स्वयं शेरविल को। Have a nice time, boys. Hey, sir. वाकई है तुमने बाजी पलट दी और बाजी पलट कर हमारी तरफ रख दी। तुम्हें क्या लगा हॉल में जो कुछ भी हुआ वो हमारी चाल थी? चाल तो ये थी जो हम तीनों ने अभी यहां पर। जाओ जाकर हॉल में देखो तुम क्या कर चुके हो। इसे कहते हैं सौ सुनार की कोई लोहार की। जाओ लाइव टेलीकास्ट होगा। और वो सारा प्लान भी मेरा था और वो सारे सबूत भी मैंने मिटाए। क्यों ऋषि, यही सुनना चाहते थे ना तुम मुझसे? तो सुनो। हाँ हाँ, मैंने मरवाया सूजल को और वो सारे सबूत भी मैंने ही मिटाए। लाडी मर्डर, मैं नहीं मानता कि तुम मेरे बेटे हो सकते। मेरा खून इतना गंदा नहीं हो सकता जो किसी की जान ले ले। सीजी, how dare you? स्वयं को अपना बेटा ना मानकर तुम मेरा अपमान करो। जावेट करूंगा, मैं तुम्हारा अपमान करूंगा क्योंकि मुझे पूरा यकीन है कि जो इल्जाम मैंने लगाया है वो बिल्कुल सच्चा है। इसने सूजल का कत्ल किया है। अब इससे पहले मैं कुछ और करूं, जाओ चले जाओ यहां से। Just shut up! You keep quiet! एक मिनट रुको, बोलने दीजिए। वैसे भी मैंने इनको अपना बाप का माना। शुक्र है भगवान का कि तुमने मुझे अपना बाप नहीं माना। ये तुम्हारी गंदी परवरिश है जिसका नतीजा ये हो रहा है। जैसी माँ वैसा ही बेटा। और एक बात आप भी सुन लीजिए, इन्हीं की परवरिश ने मुझे आपकी कभी कमी महसूस नहीं हुई थी। देखो स्वयं, इससे पहले कि मेरे सब्र का इम्तिहान टूट जाए तुम यहां से चले जाओ। आई से जस्ट गेट द हेल आउट ऑफ हियर। आप मुंह क्या देख रहे हो? आई से गेट आउट, दफा हो जाओ यहां से। Na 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 na
थैंक्स बड़ी, आज अगर तुम नहीं होते तो शायद। थैंक्स कहने की कोई जरूरत नहीं है। आज अगर तुम्हारे बिग भी जिंदा होते क्या उन्हें भी थैंक्स बोलते तुम? नहीं ना, आज से मुझे ही अपना बिग भी समझो। ऐसे ही और बेहतरीन लम्हे देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे YouTube चैनल को।